एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ आपका न्यू ब्लॉग में स्वागत है। और आप देख रहे होंगे कि मेरी तबीयत बहुत दिन से ठीक नहीं है, वो खांसी ही नहीं जा रही, जबकि मैंने एंटीबायोटिक भी ले ली है। तो मैंने सोचा कि पहले कहते थे ना कि बेसन का हलवा बनाओ, कि पतला पतला बेसन का हलवा खाओ तो उससे खांसी मतलब आराम पड़ता है। तो मैंने क्या करा है कि वो हलवा, आगे वाली जो आप वीडियो देखोगे उसमें मैंने हलवा बनाया, कल बनाया था। आपको पता भी होगा जब मैंने लाइव में मैं बता रही थी कि हलवा बनाऊंगी, तो वाकई ही मुझे आराम पड़ा उससे, हलवा से। पर यह है कि उसके 1 घंटे बाद तक आपको पानी नहीं पीना है, फिर आराम पड़ेगा। पानी पी लिया तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना। तो वो हमने पतला पतला हलवा खाया, बेटे ने भी खाया, बेटी ने भी खाया, इन्होंने भी खाया। और अब आपको वो वीडियो दिखाते हैं, और जो भी जैसे न्यू आ रहे हैं मेरे चैनल पे, न्यू आ रहे हैं तो वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। ओके, आपको अब दिखाते हैं हलवा कैसे बनाते हैं। प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ आप सभी का स्वागत है न्यू व्लॉग में। और आज मैं हलवा बना रही हूँ बेसन का, क्योंकि खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। और पहले डालेंगे हम घी को, देसी घी में बनेगा हलवा पतला पतला। और इसके बाद मैं डालूँगी बेसन। किस किस को पसंद है? बस 10 मिनट में बन जाएगा बेटा। और गाइस देखिए, ये मैं ऐसे बेसन का देखिए, और सोच रही थोड़ा सा और बना लूँ। और देखिए, और जो भी न्यू है ना मेरे चैनल पे, वो मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। गाइस अब ये हम भूनेंगे, और ये बेटा कर रहा है दूध गर्म अपने लिए। और ये दूध के साथ हलवा लेगा, और मैं लूँगी चाय के साथ में। इसको बस ऐसे ही मतलब चलाते रहें, जो ये लगे ना नीचे बस। किस किस को बेसन का हलवा पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए ज़रा, ये भून रहे हैं, बस भूनने वाला है। और इधर चाय बन रही है, और बेटा दूध ले गया है। और मैं इसके बाद में चीनी डाल दूँगी, फिर पानी डालूँगी। और गाइस पहले ना मैं ये ऐसे करके चीनी डाल दूँगी। देखो हो गया है ये। और चीनी से फिर ये हल्का सा ना वैसा हो जाएगा, ये ठंडा ठंडा सा करके ना। और इसके बाद में फिर ये पानी, थोड़ा पतला करके बना रही हूँ क्योंकि खांसी हो रही है ना, इस वजह से आपको ये पतला लग रहा होगा। पर अभी तो ये मतलब और गाढ़ा होगा, जब बन जाएगा मैं दिखाऊंगी आपको। देखिए जरा, देखिए गाइस ये बन गया है, ये पतला पतला हलवा। देखो ऐसे। और पहले, और ये बन गई है इधर चाय। और पहले देंगे हम गोपाल जी को। इस तरह से ये हलवा बनता है। तैयार हो गया है हलवा, और ये चाय खाइए। और मैं पहले गोपाल जी को भोग लगाने जाऊंगी। चम्मच तो ले लूँगा इस पहले ही। गोपाल जी को चाय। और अब चाय रह गई गाइस। एक हाथ से कैमरा पकड़ लूँ गाइस, उसके बाद में फिर अब ये चाय। आज लाइट में दिक्कत हो गई थी, तो ये ठीक करवाई है। सारी लाइट भी उतरवाई हैं, आज लाइट भी उतर गई हैं। अभी दिखाती हूँ मैं आपको। और सारी फिर वो लाइट भी मैं संगवाऊँगी।
देखिए, जिसने लगाई थी ना तो उन्हीं से ही उतरवा ली। देखिए ज़रा, ये भी सारी लाइट उतर गई है। इनको डिब्बे में पैक करके लिख के जो अगली साल जितनी चलेंगी ठीक है नहीं तो और आ जाएंगी, देखना ये सब। हाय गाइस, ये बताना कि हलवा कैसा लगा और वाकई ये खांसी में ज़रूर बनाना और 1 घंटे तक पानी मत पीना। और आप ये सोचते हो कि केवल बाहर घूमने के या फंक्शंस के व्लॉग बना दिए, नहीं, मैं मतलब कुकिंग भी जानती हूँ, ऐसी बात नहीं, सब काम करती हूँ। और आप ये बताना कि कैसा लगा। और जो भी न्यू आ रहे हैं मेरे चैनल पे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। राधे राधे।